हे गाइस, टुडे वी डिस्कस अबाउट बोट प्रोडक्ट्स। क्योंकि हमें जैसे रिमेम्बर होता है कि बोट्स के प्रोडक्ट्स थोड़े महंगे होते हैं, बट आज हम दो ऐसे प्रोडक्ट्स के बारे में बात करेंगे जो बोट्स बहुत सस्ते में दे देता है। एक है ईयरफोन्स एंड सेकंड वन इज़ यूएसबी केबल, जिसकी लेंथ तकरीबन 1.5 मीटर्स। चलिए स्टार्ट करते हैं। वीडियो के पहले पार्ट में हम बोट के प्रोडक्ट ईयरफोन्स 242 के बारे में डिस्कशन करेंगे, जिसका बेस भी बहुत अच्छा है, माइक बहुत अच्छा है, ईयर हुक्स के साथ आता है, प्लस वाटर और स्वेट रेजिस्टेंस है क्योंकि इसमें IPX4 की कोटिंग है। बोट के कई और प्रोडक्ट्स भी मार्केट में आते हैं, जैसे बोट BassHeads 100 भी आते हैं, बट मेरा रिकमेंडेशन से आपको बोट BassHeads 242 लेने चाहिए। क्यों? ईयर हुक्स है, 3.5 mm का स्ट्रेट जैक है, इनलाइन माइक आता है, इनलाइन रिमोट आता है जो आपको BassHeads 100 में नहीं मिलता। इनलाइन रिमोट का क्या फ़ायदा है? वॉल्यूम अप एंड डाउन कर सकते हैं बिना मोबाइल को टच करे, वीडियो को पॉज कर सकते हैं बिना मोबाइल को टच करे, या साउंड को भी पॉज कर सकते हैं, जो आपके BassHeads 100 में नहीं आता। इन दोनों के प्राइस में सिर्फ 100 या 50 का डिफरेंस आता है। ऑनलाइन जो पेटीएम मॉल पे आपको ये 400 के मिल सकते हैं। सही कहा, बोट के BassHeads 242 पेटीएम मॉल पे 400 के मिल सकते हैं। कई सारे ऑफर से कैशबैक चलते हैं। जब मैं ऑनलाइन रिसर्च कर रहा था कि मेरे को कौन से ईयरफोन्स लेने चाहिए, मेरा सबसे पहले माइंड में था कि बोट के ही लेंगे, बट थोड़ा सा अपने कॉस्ट के अंदर, मेरा बजट 400 के बाहर नहीं था। मैंने बहुत सारी रिसर्च करी और मेरे को अच्छे लगे बोट के BassHeads 242। कई सारे एडवांटेजेस थे, इसलिए मैं बोट BassHeads 100 ले सकता था, बट मैंने लिए नहीं क्योंकि मेरे एक फ्रेंड ने उसको बाय करा था और वो कान पे अच्छे से फिट नहीं होते थे। जबकि बोट के BassHeads 242 में एक ईयर हुक्स आते हैं जो आपको सिक्योर, फिट और कंफर्टेबल होते हैं। चाहे आप कोई रफ वर्क रफ में हो, या फिर कोई रफ वर्क कर रहे हो, या जिम में है, या ट्रैवलिंग कर रहे हैं, तो वहाँ पे ये आपके कान पे ही लगे रहेंगे। बहुत अच्छी फिटिंग देता कान पे, जबकि BassHeads 100 नहीं देता। एक ही शॉर्ट कंपैरिजन था कि हम BassHeads 100 और 242 में कर रहे हैं। मेरे रिकमेंडेशन से प्राइस थोड़ा हाई करिए, 50 और 100 से आप BassHeads 242 ले सकते हैं। अब आइए बोट के दूसरे प्रोडक्ट के बारे में बात करते हैं, जो बोट का माइक्रो USB केबल 500 प्लग। आज के टाइम पे कई सारी USB केबल्स आती हैं, कई सारे USB पोर्ट्स आते हैं, बट मेनली जो मोस्ट ऑफ द मोबाइल्स में लगता है वो माइक्रो USB केबल है। कभी कभी आपके चार्जर ख़राब हो जाता है, और मोस्टली केबल्स ख़राब होती हैं कि उनकी पिन ख़राब हो जाती है, अडेप्टर आपका सही रहता है। इससे अच्छा आप USB केबल बाय कर सकते हैं, और बोट की USB केबल बहुत अच्छी है, सीरियसली बहुत अच्छी है। 480 Mbps की स्पीड है, 1.5 मीटर की लेंथ है, जो अच्छी खासी लेंथ मानी जाती है। सेकेंड, 2 ईयर की वारंटी के साथ आता है, और बोट का प्रोडक्ट है तो बहुत अच्छा है, 2 साल की वारंटी, केबल ख़राब हुई तो वापस। थर्ड थिंग, ब्लैक कलर में आता है, प्लस मल्टी लेयर प्रोटेक्शन है। अब आ जाते हैं इसके प्राइस के बारे में। अमेज़ॉन भी इसका प्राइस मेरे को थोड़ा सा हाई लगा, इसलिए मैंने इसको फ्लिपकार्ट से बाय करा। फ्लिपकार्ट में इसके रिव्यूज़ बहुत अच्छे थे, 4.3, 4.5, मतलब सभी इससे खुश थे। थर्ड थिंग, आपको कितने में मिल सकता है एट मोस्ट? कई लोगों को ये 89 रुपीज़ में भी मिला है। अभी का जो प्राइस चल रहा है, जो मैंने चेक करा है, वो 179 है। आप इसको ज़्यादातर कैशबैक यूज़ करके, थोड़ा ऑफ़र लगा के 140 कर सकते हो। मैंने 135 में इसको बाय कर लिया था, और ये मेरे को एक अच्छी डील लगती है। मैं अभी भी इस माइक्रो USB केबल का इस्तेमाल करता हूँ, और मेरा फ़ोन बहुत जल्दी चार्ज हो जाता है। ये एक था शॉर्ट सा वीडियो बोट के कुछ प्रोडक्ट्स के बारे में। आपको और ऐसी वीडियोस चाहिए, लाइक करें, सब्सक्राइब करें, और घंटा ज़रूर बता दीजिए।